हेलो गाइस, गाड़ी है Hyundai क्रेटा ऑटोमेटिक। और गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो ये है कि गाड़ी का रात कस्टमर का फ़ोन आया सर का, और गाड़ी चलते चलते अपने आप ही स्टीयरिंग हार्ड होगा इसका, और उसके बाद में इसका एसी बंद हो गया अपने आप चलते चलते, और थोड़ी देर बाद इसके जो पावर विंडो ये बंद हो गए, और थोड़ी देर बाद ही अपने आप गाड़ी चलते चलते हो गई बंद। तो हमने इसमें चेक करा है, दूसरी बैटरी होगी इसकी बिल्कुल डाउन। जब हम वहाँ पर गए दूसरी बैटरी लगाई तो गाड़ी स्टार्ट हो गई एकदम ओके। और उसमें स्टार्ट करने के बाद में चेक कर सकते हो आप, जो ये बैटरी का थंबनेल है ये इसमें बराबर आ रहा है, जो कि गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में ये नहीं आना चाहिए। अगर गाड़ी स्टार्ट करने के बाद भी ये थंबनेल आता है बैटरी का छपा हुआ, तो हमारी गाड़ी की जो ऑल्टरनेटर है वो काम नहीं करेगा और बैटरी हो जाएगी हमारी डिस्चार्ज। बैटरी डिस्चार्ज होने के बाद में ये ऑटोमेटिक पावर स्टीयरिंग काम करना बंद कर देगा, और इसका जो एसी है वो भी काम करना बंद कर देगा। तो चेक करते हैं पहले बाहर से। इसकी वायरिंग में दिक्कत है ऑल्टरनेटर की में, ये इसमें तो सबसे पहले चेक करेंगे ऑल्टरनेटर चार्जिंग कितनी निकाल रहा है। ये देख सकते हो 12.70, जो कि निकालनी चाहिए थी 14 पॉइंट कुछ। ये चार्जिंग नहीं कर रहा है, बहुत कम कर रहा है। 14 पॉइंट कुछ निकालना चाहिए इसे, और हम एसी ऑन करेंगे तो ये भी चले जाएंगे अभी। तो ये है इसका ऑल्टरनेटर, ये लगा हुआ यहाँ पर। ऑल्टरनेटर की वायर हमने चेक कर ली, जो इसके 12 बोलते हैं, इस पर बराबर करंट आ रहा है और ये वायर सही है एकदम। तो ये इसका जो ऑल्टरनेटर है चार्जर ये ख़राब है, इसे खोलते हैं बाहर और चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, रिपेयर हो जाएगा या चेंज करना पड़ेगा। तो पहले खोलते हैं इसका ऑल्टरनेटर बाहर, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है सगली। गाइस, ऑल्टरनेटर खोल लिया है इसका बाहर, और ये है इसका कटआउट, जो कि ये ख़राब है कटआउट अगर। और ये जो इसकी रेक्टिफायर प्लेट है इसका एक डाईबोर्ड इसका ख़राब है, जिसकी वजह से ये काम नहीं कर रहा है। अगर हम ये सामान नया डालते हैं तो कम से कम भी 2000-2200 रुपये का क्या कटआउट है वैल्यू का, और 1500-1600 रुपये की है इसकी रेक्टिफायर प्लेट, और सामान की नहीं है 1 मिनट की भी गारंटी नहीं की। तो हम इसको रिपेयर नहीं करके दूसरा ऑल्टरनेटर लेकर आएंगे पुराना विदाउट रिपेयरिंग, और उसको लगाते हैं गाड़ी के अंदर और जब चेक करते हैं। तो गाइस, ऑल्टरनेटर ले आए हैं दूसरा सेकंड हैंड, काफ़ी अच्छा साफ पीस है एकदम, और लगाएंगे इसको गाड़ी के अंदर और चेक करते हैं कितनी चार्जिंग निकाल रहा है ये, और फिर आपको दिखाते हैं। 10 है वैल्यू का मेरा। ऑल्टरनेटर दिया गाड़ी के अंदर लगा, अब चेक करते हैं। सबसे पहले करते हैं इनका इग्निशन ऑन गाड़ी का। ये हमने करा इसका इग्निशन ऑन, ये हो गया हमारा इग्निशन ऑन। हमारी बैटरी की लाइट और सभी लाइट आ गई। अब करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। यदि पहले स्टार्ट करने पे वो बत्ती आ रही थी बैटरी की, अब नहीं आ रही है। अब चेक करते हैं ऑल्टरनेटर कितने वोल्टेज निकाल रहा है ये लग रहा है इसका ऑल्टरनेटर। वोल्टेज लगाते हैं इसको है यहाँ पर।
देख सकते हो 14.9, हल्की बैटरी भी डाउन है इसकी वजह से तो कहा, नहीं तो 14 प्लस, कम से कम 14 से प्लस होने चाहिए तो हमारी बैटरी चार्जिंग में एकदम कोई दिक्कत नहीं है। और पहले निकाला था ये 10 से 12 के आस, तो चार्जिंग नहीं कर रहा था। अब ये 14 प्लस पहुँच रहा है तो चार्जिंग एकदम ओके कर रहा है। और गाइस इसका अब अगला सिस्टम भी काम करने लगा है। ये हमारा पावर स्टीयरिंग एकदम बढ़िया काम कर रहा है, ये एकदम ओके। और अब करते हैं इसका एसी ऑन। ये हमारा एसी भी सही काम करने लगा है और ना ही कोई अब मीटर में बत्ती शो कर रही है। ऑल्टरनेटर की ही प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से इसका पावर स्टीयरिंग और एसी और पावर विंडो इन सब ने काम करना बंद कर दिया था। और उसके बाद में गाड़ी अपने आप ही चलते चलते हो गई थी बंद, क्योंकि बैटरी हो गई थी इसकी बिल्कुल डिस्चार्ज। तो ऑल्टरनेटर की वजह से प्रॉब्लम आई थी। गाइस वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।